तो गाइस आपने जो नॉर्मल टेस्टर तो देखा ही होगा जो लाइट यूज में काम में आता है। तो हम आपके लिए ये 2 in 1 टेस्टर लेके आए हैं। ये जिसके अंदर एक लाइट इंडिकेटर मिलती है और जो वायर के अंदर करंट फ्लो होता है हम इससे इजीली देख सकते हैं। और जो हमारे वायर ब्रेक हो सकते हैं हम इससे वो भी चेक कर सकते हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं। जी हमने वायर लगाया और ये हम वायर चेक करते हैं, देखिए। और यहाँ आते आते हमारा बजर बजना बंद हो गया। तो हम दिखाते हैं आपको, जो वायर ब्रेक है, देखिए जो वायर ब्रेक है। किसी भी सॉकेट में करंट वगैरह चेक कर सकते हैं। तो जो आपको टेस्टर कैसा लगा आप कमेंट में बताइए।